नाहूम पहला बाब नैनवा की बाबत बारे नबूवत, अलकुशी नाहूम की रोया की किताब खुदावंद गयूर और इंतकाम लेने वाला खुदा है हां खुदावंद इंतकाम लेने वाला और कुहार है खुदावंद अपने मुखालिफों से इंतकाम लेता है और अपने दुश्मनों के लिए कहर को कायम रखता है खुदावंद कहर में धीमा और कुदरत में भड़कर है वो मुजरिम को हरगिज बरी ना करेगा खुदावंद की राह गिरदबाद और आंधी में है और बादल उसके पांव की गर्द हैं। वो ही समुन्दर को डांटता और सुखा देता है और सब नदियों को खुश्क कर डालता है बसन और किरमल कुमला जाते हैं और लुबनान की कौम्पलें मुरझा जाती हैं उसके खौफ से पहाड़ कांपते और टीले पिघल जाते हैं उसके हजूर जमीन हां दुनिया और उसकी सब मामूरी थरथराती है किसको उसके कहर की ताब है उसके कहरे शदीद को कौन बर्दाश्त कर सकता है उसका कहर आग की मानंद नाजिल होता है वो चट्टानों को तोड़ डालता है खुदावंत भला है और मुसीबत के दिन पनागा है वो अपने तवक्कुल करने वालों को जानता है लेकिन वो उसके मकान को बड़े सैलाब से नेस्तो नाबूद करेगा और तारीकी उसके दुश्मनों को रेग देगी तुम खुदावंद के खिलाफ क्या मंसूबा बांधते हो वो बिल्कुल नाबूद कर डालेगा अजाब दोबारा ना आएगा अगरचे वो उलझे हुए कांटों की मानिंद पैचीदा और अपनी मैं से तर हूं तो भी वो सूखे भूसे की मानिंद बिल्कुल जला दिए जाएंगे तुझसे एक ऐसा शख्स निकला है जो खुदावन के खिलाफ बुरे मंसूबे बांधता और शरारत की सलाह देता है खुदावन यूं फरमाता है कि अगर अगरचे वो जबरदस्त और बहुत से हों तो भी वो काटे जाएंगे और वो बर्बाद हो जाएगा अगर अगरचे मैंने तुझे दुख दिया तो भी फिर कभी तुझे दुख ना दूंगा और अब मैं उसका जुआ तुझ पर से तोड़ डालूंगा और तेरे बंधनों को टुकड़े टुकड़े कर दूंगा लेकिन खुदावन ने तेरी बाबत ये हुक्म सादर फरमाया है कि तेरी नस्ल बाकी ना रहे मैं तेरे बुतखाना से खोदी हुई और ढाली हुई मूर्तों को नेस्त करूंगा मैं तेरे लिए कब्र तैयार करूंगा क्योंकि तू निकम्मा है देख जो खुशखबरी लाता और सलामती की मुनादी करता है उसके पांव पहाड़ों पर हैं यहूदा अपनी ईदें मना और अपनी नजरें अदा कर क्योंकि फिर खबीस तेरे दरमियान नहीं गुजरेगा वो साफ काठ डाला जाएगा। नाहूम दूसरा बाब परागंदा करने वाला तुझ पर चढ़ आया है कला को महफूज रख राह की निगहबानी कर कमर बस्ता हो और खूब मजबूत रह क्योंकि खुदावंद याकूब की रौनक को इसराइल की रौनक की मानंद फिर बहाल करेगा अगरचे गारतगरों ने उनको गारत किया और उनकी ताक की शाखें तोड़ डाली हैं उसके बहादुरों की सिपरें सुर्ख हैं जंगी मर्द किरमजी वर्दी पहने हैं उसकी तैयारी के वक्त रथ फौलाद से झलकते हैं और देवदार के नेजे बशिदत हिलते हैं रथ सड़कों पर तुंदी से दौड़ते और मैदान में बेतहाशा जाते हैं वो मछलों की मानिंद चमकते और बिजली की तरह कूदते हैं वो अपने सरदारों को बुलाता है वो टक्करें खाते आते हैं वो जल्दी जल्दी फसील पर चढ़ते हैं और अड़तला तैयार किया जाता है नहरों के फाटक खुल जाते हैं और कसर गुदाज हो जाता है हुसब बेपर्दा हुई और असीरी में चली गई उसकी लौंडियां कुमरियों की मानिंद कराहती हुई मातम करती और छाती पीटती हैं नैनवा तो कदीम से हौस की मानिंद है तो भी वो भागे चले जाते हैं वो पुकारते हैं कि ठहरो ठहरो पर कोई मुड़कर नहीं देखता चांदी लूटो सोना लूटो क्योंकि माल की कुछ इंतहा नहीं सब नफीस चीजें कसरत से हैं वो खाली सुनसान और वीरान है उनके दिल पिघल गए और गुटने टकराने लगे हर एक की कमर में शिद्दत से दर्द है और इन सब के चेहरे जर्द हो गए शेरों की मांद और जवान बब्बरों के खाने की जगह कहाँ है जिसमें शेर बब्बर और शेरनी और उनके बच्चे बेखौफ फिरते थे शेर बब्बर अपने बच्चों की खुराक के लिए फाड़ता था और अपनी शेरनियों के लिए गला घोंटता था और अपनी मांदों को शिकार से और गारों को फाड़े हुए से भरता था रब्बल अफवाज फरमाता है देख मैं तेरा मुखालिफ हूं और उसके रथों को जलाकर धुआं बना दूंगा और तलवार तेरे जवान बब्बरों को खा जाएगी और मैं तेरा शिकार जमीन पर से मिटा डालूंगा और तेरे एलचियों की आवाज फिर सुनाई ना देगी नाहूम तीसरा बाब खून खूनरेज शहर पर अफसोस वो झूठ और लूट से बिल्कुल भरा है वो लूटमार से बाज नहीं आता सुनो चाबुक की आवाज और पहियों की खड़खड़ाहट और घोड़ों का कूदना और रथों के हचकोले देखो सवारों का हमला और तलवारों की चमक और भालों की झलक और मकतूलों के ढेर और लाशों के तोदे लाशों की इंतहा नहीं लाशों से ठोकरें खाते हैं ये उस खूबसूरत जादूगरनी फाशा की बदकारी की कसरत का नतीजा है क्योंकि वो कौमों को अपनी बदकारी से और घरानों को अपनी जादूगरी से बेचती है रबल अफवाज फरमाता है देख मैं तेरा मुखालिफ हूं और तेरे सामने से तेरा दामन उठा दूंगा और कौमों को तेरी बरहंगी और मुमलकतों को तेरा सितर दिखलाऊंगा और निज़ासत तुझ पर डालूंगा और तुझे रुस्वा करूंगा हां तुझे अंगुष्ठनुमा कर दूंगा और जो कोई तुझ पर निगाह करेगा से भागेगा और कहेगा कि नैनवा वीरान हुआ इस पर कौन तर्स खाएगा मैं तेरे लिए तसल्ली देने वाले कहां से लाऊं? क्या तू नौ आमून से बेहतर है जो नहरों के दरमियान बसा था और पानी उसकी चारों तरफ था जिसकी शहर पना दरिया नील था और जिसकी फसील पानी था कुश और मिसर उसकी बे इंतहा तवानाई थे फोत और लोबीम उसके हमायती थे तो भी वो जिलावतन और असीर हुआ उसके बच्चे सब कूचों में पटक दिए गए और उनके शुरफा पर कुर्रा डाला गया और उसके सब बुजुर्ग जंजीरों से जकड़े गए तू भी मस्त होकर अपने आप को छुपाएगा और दुश्मन के सामने से पना ढूंढेगा तेरे सब के लिए इंजीर के दरख्तों की मानद हैं, जिस पर पहले पक्के फल लगे हों जिसको अगर कोई हिलाए तो वो खाने वाले के मुंह में गिर पड़े देख तेरे अंदर तेरे मर्द औरतें बन गए तेरी मुमलकत के फाटक तेरे दुश्मनों के सामने खुले हैं आग तेरे अड़बंगों को खा गई तू अपने मुहासरा के वक्त के लिए पानी भर ले और अपने कलों को मजबूत कर गढ़े में उतर कर मिट्टी तैयार कर और ईंट का सांचा हाथ में ले वहां आग तुझे खा जाएगी तलवार तुझे काट डालेगी वो टिड्डी की तरह तुझे चट कर जाएगी अगरचे तू अपने आप को चट कर जाने वाली टिड्डियों की मानिंद फरावान करे और फौज मलख की मानद बेशुमार हो जाए तूने अपने सौदागरों को आसमान के सितारों से ज्यादा फरावान किया चटकर जाने वाली टिड्डी खराब करके उड़ जाती है तेरे उमरा मलख और तेरे सरदार टिड्डियों का हजूम है जो सर्दी के वक्त झाड़ियों में रहती हैं और जब आफताब निकलता है तो उड़ जाती हैं और उनका मकान कोई नहीं जानता ऐशाह यसूर तेरे चरवाहे सो गए, तेरे सरदार लेट गए तेरी रियाया पहाड़ों पर परागंदा हो गई और उसको फराहम करने वाला कोई नहीं तेरी शाइस्तगी ला इलाज है तेरा जख्म कारी है तेरा हाल सुनकर सब ताली बजाएंगे, क्योंकि कौन है जिस पर हमेशा तेरी शरारत का बाज ना था